देश में आरक्षण व्यवस्था को सही मानते हैं तो कुछ लोग इसका पूर्णतः विरोध करते भी नजर आते हैं। कुछ इसी तरह भारतीय प्रजा शक्ति पार्टी ने आरक्षण में बदलाव के लिए मुख्यमंत्री को ज्ञापन भेजा है। आरक्षण से एक वर्ग खुश है तो वहीं एक वर्ग खासा नाराज भी है। सामान्य वर्ग के लोगों का मानना है कि सरकारें आरक्षण के नाम पर राजनीति करती हैं। राजनीतिक लोगों को इसका लाभ मिला है जबकि सामान्य वर्ग के लोगों को बड़ा नुकसान हुआ है। सरकारी नौकरी में सामान्य के लिए अलग और अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए अलग नियम आखिर क्यों हैं? कुछ इसी तरह के विरोध के साथ भारतीय प्रजा शक्ति के राष्ट्रीय अध्यक्ष पंकज रावत जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे और उन्होंने मुख्यमंत्री संबोधित ज्ञापन जिलाधिकारी को सौंपा। इस मौके पर उन्होंने सरकारी नौकरी में हो रहे सामान्य वर्ग के साथ अन्याय पर कई बातें कही। ये बात सभी जानते हैं कि आरक्षण एक व्यवस्था थी जिसमें दलितों के उत्थान के लिए इसे कुछ समय के लिए लागू किया गया था, लेकिन आज आरक्षण देश का बड़ा मुद्दा बन गया है जिसके विरोध में कोई भी दल या नेता नहीं बोलना चाहता। आखिर दलित वोट किसे नहीं चाहिए? आज भारतीय प्रजा शक्ति पार्टी और एक प्रतिनिधिमंडल जिलाधिकारी से मिला है। अभी 42,520 वैकेंसीज है पुलिस में आई हैं कांस्टेबल की। उसमें सामान्य जाति के लिए आयु सीमा जो है 18 से 22 है, ओबीसी के लिए 18 से 25 वर्ष है और एससी के लिए 18 से 27 वर्ष है। हम लोगों ने मुख्यमंत्री से ये मांग की है ज्ञापन के माध्यम से कि जनरल कास्ट 22 साल में ओवर एज आप मानते हो जबकि एससी को 27 साल तक ओवर एज मानते हो, तो इतना बड़ा अन्याय सामान्य जाति के साथ क्यों किया जा रहा है? उन्हें आयु में भी कम आयु रखी जाती है, उच्च अंक लाने पड़ते हैं, ज़्यादा फीस देनी पड़ती है। क्या हम लोग जनरल कास्ट जो है क्या भारत की निवासी नहीं है? हम लोगों ने मुख्यमंत्री से मांग की है या तो सभी की आयु, सभी जाति वर्ग की आयु 27 वर्ष की जाए या फिर सभी की आयु 25 वर्ष की जाए। साथ ही हम लोगों ने मुख्यमंत्री से ये भी मांग की है कि जो एससीओं को फिजिकल टेस्ट में जो छूट मिलती है हाइट और चेस्ट में, वो जनरल कास्ट को भी हाइट और चेस्ट में छूट दी जाए। न्यूज़ बुंदेलखंड के लिए झांसी से मनीष अली की रिपोर्ट।